हेलो फ्रेंड्स, अगर आप भी सोच रहे हैं अपना गेमिंग पीसी बिल्ड करवाने के लिए तो अब आपको लाखों रुपया खर्च करने की जरूरत नहीं, क्योंकि जुपिटर आईटी एक्सपर्ट्स में मिलने वाला है सिर्फ 22,500 रुपए में एक गेमिंग पीसी, वो भी 4 GB एनवीडिया ग्राफिक कार्ड के साथ, जिसकी कॉन्फ़िगरेशन होने वाली है i5 प्रोसेसर, 8 GB रैम, 512 GB SSD, 4 GB एनवीडिया ग्राफिक कार्ड के साथ, जिसमें मिलेगा 22 इंचेस का मॉनिटर और 8 GB कीबोर्ड माउस, 8 GB कैबिनेट और 22 इंचेस का IPS गेमिंग मॉनिटर सिर्फ 22,500 रुपए में। ज्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए नंबर पे कॉल करें और अभी बिल्ड करवाएं अपना गेमिंग पीसी।